जब भी आप इंजन रीबूट करते हैं, बनाते हैं, तो जब बाइक को स्टार्ट करते हैं तो क्या होता है कि कई बार हमारी बाइक में साए साए की आवाज़ आती है जब भी हम गियर डाल के बाइक को एक्सीलेटर करके भगाते हैं तब। तो वो रीज़न क्या होता है कि ये हमारी जीपीडी पिनियन है, गियर प्राइमरी ड्राइव। इसको प्राइमरी गियर इसलिए बोलते हैं कि हमारे जो भी इंजन में पावर आती है सबसे पहले इस गियर में आती है। इससे हमारी क्लच जो कटोरा है इसमें जाती है, फिर हमारे गियर में जाती है, गियर से टायर में जाती है चेंज होके। तो सबसे पहले इस छोटे वाले गियर में गियर प्राइमरी ड्राइव जीपीडी गियर में हमारी पावर आती है। तो ये कट जाता है, ये यहाँ से कट जाता है। तो हम अगर पुराना वाला ही इंस्टॉल करते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारी जो जब भी हम गाड़ी को भगाते हैं बाइक पर थोड़ा सा लोड पड़ता है तो सिट्टी जैसी क्लच, ये हमारा क्लच चैम्बर है, इसमें सिट्टी टाइप की आवाज़ आती है, साए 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 की। तो ये इसी की आवाज़ होती है और ये ज़्यादा महंगा भी नहीं आता, 250 से 300 रुपये के आसपास ये गियर पड़ जाता है। और हम इसको बाइक में इंस्टॉल कर लेंगे नया वाला, जैसे कि हमने इसमें नया गियर इंस्टॉल किया है और ये पुराना वाला है, जिससे कि हम जब भी बाइक को स्टार्ट करके चलाएंगे तो एकदम मक्खन भर की आवाज़ आएगी, कोई साउंड नहीं आएगी इरिटेट वाली। तो इसका अगर आपको पता था तो फ्रेंड्स कमेंट करके बताएं।